क्या आपके मोबाइल में भी ऐसा इमरजेंसी अलर्ट आया है? तो डरने की कोई बात नहीं है। यह एक टेस्टिंग है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा की गई है। गवर्नमेंट इसे जुलाई के मंथ से कर रही है। यह इसलिए है ताकि गवर्नमेंट आप लोगों को कोई डिजास्टर या इमरजेंसी जैसे कि बाढ़, सुनामी, भूकंप या फिर जैसे कोरोना आया था उसके केस में आप लोगों को पहले से ही सूचित कर सके या बता सके।